हेलो किड्स। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे A to Z काउंटिंग। सबसे पहले हम कलर्स नेम सीखते हैं। ये हैं कलर्स। रेड कलर, येलो कलर, ब्लैक कलर, ब्लू कलर, ग्रीन कलर, A for aeroplane, B for banana, C for cat, D for dog, E for elephant, F for face, G for giraffe, H for hen, I for ice cream, J for joker, K for kite, L for lion, M for mango, N for nest, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rabbit, S for sun, T for tomato, U for umbrella, V for van, W for watch, X for Xmas tree, Y for yak, Z for zebra, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z। किड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय। हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं 2D शेप्स। किड्स, ये हैं हमारे 2D शेप्स। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम जान लेते हैं। ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। ब्लू कलर, ये है ब्लू कलर। रेड कलर, ये है रेड कलर। येलो कलर, ये है येलो कलर। ब्राउन कलर, ये है ब्राउन कलर। स्काई ब्लू कलर, ये है स्काई ब्लू कलर। ये है एरो, ये है ट्रायंगल, हार्ट, पाई, राइट एंगल ट्रायंगल, स्टार। ये है ब्लैक कलर। कौन सा कलर है किड्स? ये है ब्लैक कलर। एरो,
triangle, heart, pie, right angle triangle, star, green color, arrow, blue color, triangle, red color, heart, yellow color, pie, brown color, right angle triangle, sky blue color, star, arrow, green color, triangle, blue color, heart, red color, pie, yellow color, right angle triangle, brown color, star, sky blue color। किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। हेलो किड्स, 1 ये है नंबर 1। 2 1 के बाद क्या आता है किड्स? 2 3 ये है नंबर 3। 2 के बाद क्या है? 3 4 ये है नंबर 4। 3 के बाद क्या आता है किड्स? 4 5 4 के बाद 5 6 ये है नंबर 6। 7 6 के बाद क्या आता है किड्स? 7 8 ये है नंबर 8। 9 8 के बाद क्या आता है किड्स? 9 ये है नंबर 10।
9 के बाद क्या आता है किड्स? 10। रेड कलर। 1 में कौन सा कलर कर रहे हैं? रेड कलर। ब्लू कलर। 2 कौन सा कलर है किड्स? ब्लू कलर। ब्राउन कलर। 3 ऑरेंज कलर। 4 में कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर। वॉयलेट कलर। 5 4 के बाद 5। ग्रीन कलर। 6 कौन सा कलर है किड्स? ग्रीन कलर। 6 रेड कलर। 7 कौन सा कलर है किड्स? रेड कलर। ब्लू कलर। 8 7 के बाद 8। ऑरेंज कलर। 9 कौन सा कलर कर रहे हैं 9 में? ऑरेंज कलर। ग्रीन कलर। 10 में कौन सा कलर कर रहे हैं? ग्रीन कलर। वन 2 3 4 5 6 7 8 9 10 थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय। हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं अल्फ़ाबेट्स एंड काउंटिंग। चलिए सबसे पहले अपने कलर्स के नेम देख लेते हैं। यह है रेड कलर, यह है येलो कलर, लाइट ग्रीन कलर, यह है लाइट ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, यह है ऑरेंज कलर, ब्लू कलर, यह है ब्लू कलर, ग्रीन कलर, यह है ग्रीन कलर, यह है रेड कलर, A for apple, A for aeroplane, A। यह है B, येलो कलर, B for ball, B for boy, B। यह है C, लाइट ग्रीन कलर, C for cat, C for car, C। यह है 1, ऑरेंज कलर, ONE 1। यह है 2, ब्लू कलर, TWO 2। यह है 3, ग्रीन कलर, THREE 3। यह 3। A for apple, B for ball, C for cat, 1 2 3। किड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय। हेलो किड्स, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं काउंटिंग। सबसे पहले हम अपने कलर्स के नाम जान लेते हैं। ब्राउन कलर, यह है ब्राउन कलर। ग्रीन कलर, यह है ग्रीन कलर। लाइट ग्रीन कलर, यह है लाइट ग्रीन कलर। ब्लू कलर, यह है ब्लू कलर। ऑरेंज कलर, यह है ऑरेंज कलर। रेड कलर, यह है रेड कलर। पर्पल कलर, यह है पर्पल कलर। पिंक कलर, यह है पिंक कलर।
1, ये है 1, 2, ये है 2, 3, ये है 3, 4, ये है 4, 5, ये है 5, 6, ये है 6, 7, ये है 7, 8, ये है 8, 9, ये है 9, 10, ये है 10, 1, 1, ये है 11, 1, 2, ये है 12, 1, 3, ये है 13, 1, 4, ये है 14, 1, 5, ये है 15, 1, 6, ये है 16, 1, 7, ये है 17, 1, 8, ये है 18, 1, 9, ये है 19, 2, 0, ये है 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय। हेलो किड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे 1 to 10 काउंटिंग। 1, 2, 3। चलिए सबसे पहले कलर्स के नेम जान लेते हैं। लाइट ग्रीन कलर, ब्लू कलर, पिंक कलर, येलो कलर, ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर, स्काई ब्लू कलर। 1 कौन सा नंबर है किड्स? 1। 2 कौन सा नंबर है किड्स? 2। 3 ये है 3। 4 ये है 4। 5 कौन सा नंबर है किड्स? 5। 6 ये है 6। 7 8 कौन सा नंबर है किड्स? 8। 9 10 1 0 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। किड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय। हेलो किड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे फ्रूट्स नेम, फलों के नाम। एप्पल, ए पी पी एल ई। एप्पल मीन्स सेब। ऑरेंज, ओ आर ए एन जी ई। ऑरेंज मीन्स संतरा। मैंगो, एम ए एन जी ओ। मैंगो मीन्स आम। बनाना, बी ए एन ए एन ए। बनाना मीन्स केला। ग्रेप्स, जी आर
A, B, E, S. Grapes means अंगूर, apple means सेब, orange means संतरा, mango means आम, banana means केला, grapes means अंगूर। किड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय। रेड कलर, ब्लू कलर, ब्लैक कलर, स्काई ब्लू कलर, ग्रीन कलर, येलो कलर। A for aeroplane, B for banana, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for giraffe, H for hen, I for ice cream, J for jug, K for kite, L for lion, M for mango, N for nest, O for orange, P for papaya, Q for queen, R for rabbit, S for sun, T for tomato, U for umbrella, V for van, W for watch, X for Xmas tree, Y for yak, Z for zebra, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Thanks for watching. Bye. हेलो किड्स, चलिए सबसे पहले कलर्स के नेम जान लेते हैं। ये है ब्राउन कलर, ये है येलो कलर, ये है ग्रीन कलर, पर्पल कलर, लाइट पिंक कलर, स्काई ब्लू कलर, ग्रीन कलर, ये ऑरेंज कलर, पिंक कलर, ब्लू कलर, ये है रेड कलर। किड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे अल्फ़ाबेट्स और काउंटिंग। A फॉर एरोप्लेन, B फॉर बनाना, C फॉर कैट। 1 2 3 4। चलिए सीखते हैं। A, ये है A फॉर एरोप्लेन। B फॉर बनाना, B फॉर बनाना। C, ये है C फॉर कैट।
D. D for dog. D for dog. E. ये है E. E for elephant. E for elephant. F. ये है F. F for fish. G. ये है G. G for giraffe. H. ये है H. H for horse. I. ये है I. I for ice cream. J. J for jug. J for jug. K. K for kite. K for kite. L. L for lion. L for lion. M. M for mango. M for mango. N. N for nest. N for nest. O. O for orange. O for orange. P. P for penguin. P for penguin. Q. Q for queen. Q for queen. R. ये है R. R for rabbit. S. ये है S. S for sun. T. T for tomato. T for tomato. U. U for umbrella. U for umbrella. V. V for van. V for van. W. ये है W. W for watch. X. ये है X. X for Xmas tree. Y. ये है Y. Y for yak. Z. ये है Z. Z for zebra. Kids, ये है 1. 2. Number 2. ये है 2. Number 3. ये है 3. 4. ये है 4. 5. Kids, ये है 5. 6. ये है 6. 7. ये है 7. 8. ये है 8. 9. Kids, ये है 9. 10. ये है 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. किड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय। हेलो किड्स, आज के वीडियो में हम सीखेंगे 1 2 3 काउंटिंग। कलर्स में स्काई ब्लू कलर, ये है पिंक कलर, येलो कलर, रेड कलर, ये है लाइट ग्रीन कलर। 1 में हम करेंगे रेड कलर। कौन सा कलर है किड्स? ये है रेड कलर। नंबर 1। 2 में हम करेंगे लाइट ग्रीन कलर। कौन सा कलर है किड्स? ये है लाइट ग्रीन कलर। 2
ये है 2, 3, 3 में हम करेंगे येलो कलर। कौन सा कलर है किड्स? ये है येलो कलर। 3, ये है 3, 4, 4 में हम करेंगे स्काई ब्लू कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है स्काई ब्लू कलर। 4, ये है 4, 5, 5 में हम करेंगे पिंक कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है पिंक कलर। 5, ये है 5, 6, 6 में हम करेंगे रेड कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है रेड कलर। यह है 6, 7, 7 में हम करेंगे लाइट ग्रीन कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है लाइट ग्रीन कलर। 7, ये है 7, 8, 8 में हम करेंगे येलो कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है येलो कलर। 8, ये है 8, 9, 9 में हम करेंगे स्काई ब्लू कलर। कौन सा कलर है किड्स? यह है स्काई ब्लू कलर। 9, ये है 9, 10, 10 में हम करेंगे पिंक कलर। कौन सा कलर है किड्स? ये है पिंक कलर। 10, ये है 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। किड्स, अगर आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।